हेलो डॉक्टर्स, मैं डॉक्टर करमप्रीत कौर। ग्रेटिट्यूड टू आवर मास्टर डॉक्टर एम.एल. सहगल सर एंड डॉक्टर हैनेमन, फाउंडर ऑफ होम्योपैथी। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक केस। ये केस है एक बच्ची का। एज होगी 2.5 ईयर और उसको मेरे पास लाया गया उसके पेरेंट्स द्वारा। तो उसको फीवर की प्रॉब्लम थी, फीवर, कफ और कॉन्स्टिपेशन, और खा पी नहीं रही थी कुछ। तो जब वो बच्ची अपने पेरेंट्स के साथ वो मेरी क्लिनिक के वेटिंग एरिया में थी, तो मुझे मेरे कैबिन में आवाज़ आ रही थी, हम्म मम्मा मम्मा मम्मा, हम्म हम्म मम्मा मम्मा मम्मा। तो जब उसको मेरे पास लाया गया तो मैंने देखा कि बच्ची बहुत डल थी और वो अपनी मदर की नेक के अराउंड चिपकी हुई थी। और मैंने पूछा कि इसको क्या प्रॉब्लम है। पेरेंट्स ने बताया कि इसको फीवर है, कॉन्स्टिपेशन, कफ और कुछ खा पी नहीं रही है और ऐसे ही परेशान है। 2 दिन से रात दिन इसकी यही रूटीन है और हम भी इससे बहुत परेशान हैं और कुछ भी खा पी नहीं रही। तो मैंने पूछा कि ये इसका बिहेवियर कैसा है। कहते जब इसको फीवर होता है, जब ये बीमार होती है तो ऐसे ही करती है। ये सेम सिचुएशन होती है इसकी जब ये बीमार होती है। और ये जिद्दी बहुत है और ये रात को लाइट ऑफ नहीं करने देती और जो चीज़ इसने मांग ली और इसने लेके ही शांत होना है। जितनी देर तक इसको मिलेगी नहीं, ये लगी रहेगी, रोएगी, जिद करेगी। और मैंने कहा और कुछ, तो उन्होंने बताया कि ये अपनी मदर को ज़्यादा चाहती है कि मैं मम्मा के पास रहूं। और जब ये बीमार होती है तो तब इसमें ज़्यादा चेंज आती है। और जब वो मेरे पास भी थी तब भी उसकी यही आवाज़ कंटिन्यू चल रही थी, हम्म हम्म मम्मा मम्मा मम्मा। तो मैंने उनसे कंफर्म किया कि आप इसके मम्मा हो, आप कौन हो इसके। तो उन्होंने बताया कि इसके मदर हैं जी। लेकिन ये ऐसे ही करती है, अपनी मदर की गोद में लेटे लेटे भी, गोद में पड़े पड़े भी ये फिर भी कहती रहेगी मम्मा मम्मा मम्मा। तो मैंने उस बच्ची को मेडिसिन दी, मैंने उस बच्ची को स्ट्रामोनियम मेडिसिन दी। और उसके फादर ने मेरे से मेडिसिन लेनी थी तो मैंने कहा इस बच्ची को वेटिंग एरिया में बिठा के मेडिसिन दे दो। जब डिस्पेंसर ने उसको फर्स्ट डोज दी, विद इन 2-3 मिनट्स उस बच्ची ने वॉमिट की, बहुत बड़ी। और वॉमिट करने के साथ साथ ही वो बच्ची रिलैक्स हो गई और उसने खेलना शुरू कर दिया और बिल्कुल रिलैक्स और शांत हो गई। ये है मेडिसिन का मिरेकल। जब सही राइट टारगेट पे हिट होती है रेमेडी तो इतनी जल्दी ही रिज़ल्ट मिलते हैं और बहुत अच्छा लगता है फिर जब ऐसे रिज़ल्ट हम अपनी क्लिनिक पे देखते हैं और इसे फिर और स्टडी करने का मन करता है। और मैंने रूब्रिक्स लिए, वीपिंग चिल्ड्रन इन मदर फॉर इवन व्हेन नियर हर। जब वो उसके नज़दीक भी है तब भी वो मम्मा मम्मा बोले जा रही है, रोए जा रही है और मोर्निंग लाउडली। और नेक्स्ट रूब्रिक मैंने लिया फियर डार्क, लाइट डिजायर फॉर। वो लाइट लगा के रखती थी, लाइट ऑफ नहीं करने देती थी रात को। लाइट डिजायर, फियर डार्क, ऑब्स्टिनेट। हम पर टेनिसिटी भी ले सकते हैं क्योंकि वो एक
जो डिमांड कर लेती थी उसको वो छोड़ती नहीं थी, जितनी देर तक उसको लेके नहीं देते थे। और तो मैंने उसको स्ट्रामोनियम मेडिसिन दी। स्ट्रामोनियम से मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला। आप भी अपनी प्रैक्टिस में अप्लाई करिए। ओके, थैंक यू।